I'm Zaroon Pirzada from Punjab College, and I'm fortunate enough that I'm participating in this noble cause with certain students of Fatima Jinnah Medical University. Today, Fatima, Kainat and Kashf, they are prospective doctors in future. These girls will be doctors, full-fledged doctors. Now they are in final year in Fatima Jinnah Medical University, and they are working for an NGO which is Humanity Still Exists Foundation. So I would like to congratulate these students as well, and I would like to appreciate this Humanity Still Exists Foundation. It's a very noble cause. They are working for humanity. They are working for mankind, and we must appreciate such kind of activities. I'm very happy that they are working on this noble cause, because there was natural calamity and there are flood victims, those families, those persons who lost their families, lost their homes, and now they are internally displaced persons. So we should work as a nation, we should work for them, and I must congratulate Humanity Still Exists Foundation that they are working for the mankind. मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है, और इबादत अल्लाह की जाती है, खिदमत अल्लाह की मखलूक की जाती है। इबादत के मयार पर कभी कोई पूरा नहीं उतर सका और ना उतर सकता है, लेकिन खिदमत हाँ कितनी ही हकीर क्यों ना हो कबूल हो जाती है। और ख़िदमत करने में सबसे पहला नंबर मखलूक की खिदमत का है, और मखलूक की खिदमत में सबसे पहला नंबर इंसानों की खिदमत का है। और किसी बीमार इंसान, किसी मजलूम इंसान की खिदमत करना, ये अल्लाह ताला की रज़ा हासिल हो जाती है। तो बहुत अच्छी बात है, इस तरह की NGOs, इस तरह की फाउंडेशंस होनी चाहिए, और ये कितने अच्छे स्टूडेंट्स हैं जो अपना कीमती वक्त दे रहे हैं इंसानियत के लिए और अपनी दुनिया और आखिरत को संवार रहे हैं। तो मैं इन बच्चियों को बहुत मुबारक देता हूँ। ये मेरी बेटियाँ हैं, ये आई हैं, इन्होंने आके ये डोनेशन कलेक्ट की है। पंजाब कॉलेज ने भी इनके साथ पूरा ताउन किया है, अपने मुख्तलिफ कैंपसेस इनको फराहम किए हैं, इनके बॉक्सेस कैंपसेस इनको फराहम किए हैं, इनके बॉक्सेस रखे हैं। मैं पंजाब कॉलेज की भी मैनेजमेंट को कंग्रेचुलेट करता हूँ, पंजाब कॉलेज के स्टूडेंट्स को कंग्रेचुलेट करता हूँ, डायरेक्टर साहब को कंग्रेचुलेट करता हूँ, चौधरी आरिफ साहब को। उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से इनको अलाउ किया कि वो ये बच्चे मुख्तलिफ कैंपसेस में जाएं और जाके अपनी कैंपेन चलाएं। बॉक्सेस दिए गए हर क्लासरूम में, और मैं स्टूडेंट्स को सल्यूट करता हूँ, टीचर्स को सल्यूट करता हूँ जिन्होंने उनको मोटिवेट किया, उनके अंदर वैल्यूज़ इनकलकेट की कि भाई ये इस तरह से ह्यूमैनिटी के काम आना चाहिए। अल्लाह ताला आपकी नीयतें देखता है, अल्लाह ताला क्वांटिटी नहीं देखता, अल्लाह ताला क्वालिटी देखता है। तो स्टूडेंट्स ने अपनी पॉकेट मनी में से पैसे दिए और चीज़ें दी। ये पैसे तो कैंपेन में, इस कैंपेन में तो पैसे थे, फंड रेजिंग थी, और उसके अलावा अपने घरों से बच्चे खाने पीने का सामान लेके आए। उनके माँ बाप को भी मैं मुबारकबाद देता हूँ और बच्चों को भी मुबारकबाद देता हूँ। इंशाल्लाह आपकी सबकी, इस फाउंडेशन की, इन स्टूडेंट्स की, पंजाब कॉलेज की, पंजाब कॉलेज के मालकान की, मैनेजमेंट की, टीचर्स की, सब की अल्लाह ताला इस काविश को ज़रूर रंग लगाएगा। इनकी दुनिया भी बेहतरीन करेगा, इनकी आखिरत भी बेहतरीन करेगा। थैंक यू वेरी मच। Thank you so much, sir. Thank you so much.